सब्सक्राइब करें लर्निंग इज लाइफ यूट्यूब चैनल को, बेल का घंटी दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। यह है मथुरापुर रोड रेलवे स्टेशन मथुरापुर, और यही है हमारा मेरा घर का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन। और यहीं से अगर मैं मेरा घर में जाऊं तो 1 घंटा जाने का लगेगा रायदिघी से 1 घंटा दमकल से कुएमुड़ी है एक छोटा सा बोट, उसमें आधा घंटा 1 घंटा लग जाता है। फिर उधर से घर जाने के लिए 1 घंटा, मतलब यहाँ से मेरा घर जाने के लिए भी 4 घंटा लगता है। और यही है मेरा घर का जो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, और यही से कनेक्ट होता है कोलकाता जाने का ट्रेन, मतलब आप में जाने का ट्रेन मेरा गांव से। और आप देख सकते हो यहाँ पे क्या हालत है, आदमी सभी रेलवे ट्रैक के ऊपर चल रहा है। अचानक ट्रेन आ जाता है, कट हो जाता है, प्रॉब्लम्स हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है। और ऐसे में बोलता है कि ट्रेन रेलवे डिपार्टमेंट का प्रॉब्लम है। आदमी खुद के ऊपर दोष नहीं लेता है। देखो आप लोग।